हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है धीरज और मैं स्वागत करता हूँ आपका आपके अपने चैनल धीरज इलेक्ट्रिकल वर्ल्ड में। तो चलिए फ्रेंड, हमेशा की तरह मैं आज फिर से एक नई वीडियो लेके आया हूँ। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं ऑयल स्टार्टर के बारे में। तो देखिए, ये जो आपको एक ऑयल स्टार्टर दिख रहा है, तो इसमें देखिए एक कॉमन सी प्रॉब्लम होती है। हमेशा क्या होता है, जैसे इस स्टार्टर में आपको जैसे गुनगुन की आवाज आती है जब आप स्टार्टर ऑन करते हो, या फिर कर कर की उसमें आवाज आती है, या फिर कोई अगर आप मार्केट से नया स्टार्टर लेते हो और उसमें ऑयल डाल के उसको अगर चालू करते हो, उस टाइम में भी इसमें आवाज आती है। तो इसमें किस तरीके से आवाज आती है और उसको किस तरीके से बंद करना है, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये जो आपको ऑयल स्टार्टर दिख रहा है, पहले हम जैसे मैंने देखिए इसका ऊपर का कवर हटा लिया है। आप इसमें देखोगे एक आपको यहाँ पे एक पॉइंट दिख रहा है। तो ये जैसे इसमें कार्बन आ जाता है, तो कभी जैसे आपका स्टार्टर ऑन नहीं होता, या फिर कार्बन आने के कारण जैसे नीचे जो कॉइल दी रहती है, इस कॉइल को प्रॉपर वोल्टेज नहीं मिलता है, मतलब इसमें सप्लाई नहीं जाता है। उस टाइम में भी ये स्टार्टर जैसे आवाज करने लग जाता है। तो देखिए दोस्तों, जैसे इस पॉइंट के कारण एक आवाज आती है, जैसे इसमें कार्बन आ जाता है और इसमें जैसे प्रॉपर सप्लाई जो है नहीं मिलता है। तो और इसमें एक चीज कॉमन है जिसमें मतलब ज्यादातर किस कारण आवाज आती है, मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए, ये जो पट्टियां आपको दिख रही है, ये सब अभी इसमें हमने नया पट्टी डाल दिया है। तो इसको पट्टी को मैंने जैसे वीडियो ज्यादा लंबी ना होकर के पहले ऐसे लूज करके रखा था। तो देखिए, इसको हम बाहर निकाल लेते हैं। तो देखिए, इसको बाहर निकालने के बाद आपको यहाँ पे सब ये जो सारी पट्टियां जो लगी है, ये अभी पूरी फ्रेश दिख रही है। ये हमने जैसे इसमें नया पट्टी लगा दिया है, तो ये नया पट्टी लगा हुआ है इसमें। तो आप देखोगे, देखिए पुराना पट्टी मैंने इसका निकाल लिया है। तो ये देखिए, ये जो पुराना पट्टी है ये इस तरीके से खराब हो गया था। तो क्या होता है, जैसे देखिए ये इस तरीके से पूरा मतलब खराब होने के कारण जब ये पट्टी खराब हो जाती है, तो इसका जो प्रॉपर कॉन्टैक्ट इन दोनों पॉइंट में, जैसे ये जो ये पट्टी रहती है, जो सिंगल पट्टी आप देखोगे, ये जैसे कॉइल हमारा काम करता है और ये जो है ये पट्टियां जो है आपस में जैसे स्टार्टर ऑन हो जाता है, तो ये इस तरीके से कनेक्ट हो जाती है। ये आपको दिखेगा, देखिए इसमें। तो ये जो पट्टी है इस तरीके से ये इसमें कनेक्ट होना चाहिए, लेकिन ये प्रॉपर नहीं चिपकती है, क्योंकि देखिए ये खराब हो चुकी है और ये आपस में इसका जो कांटेक्ट है ये नहीं हो पाता है। तो ये जैसे इसके कारण इसमें आवाज चालू हो जाती है। तो ये जैसे चिपकती नहीं है और ये घरघराने की आवाज इसमें आने लग जाती है। तो इस कंडीशन में आपको क्या करना है, इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले जब स्टार्टर में आपका सप्लाई आया रहता है तीनों फेस का, जैसे स्टार्टर का वो सप्लाई है उसको बंद कर देना है। उसके बाद जो आपका नीचे का ये जो टंकी लगा रहता है, इसमें जो टंकी लगा रहता है, उस टंकी को आपको हटा देना है। और टंकी को हटाने के बाद आप देखोगे तो यहाँ से आपको जो ये पट्टियां दिख रही है, ये खराब हुई है कि नहीं आपको पता चल जाएगा। या फिर आपको यहाँ जैसे इसको देखने के लिए, ये जो यहाँ पे आपको ये दो नट दिख रहा है, ये दो नट है और ये इधर का दो स्क्रू है। ऐसे ये 4 स्क्रू इधर है और 4 स्क्रू इधर साइड में है। तो ये चारों स्क्रू को लूज कर लेना है। इसको लूज करने के बाद ये जो पट्टी है ये ऐसे मूवमेंट करती है, जैसे देखिए ये मूव हो जाती है इधर उधर, मतलब सरक जाती है। इसको सरकने के बाद आप इसको बाहर निकाल सकते हो। इस कोर को, जो ई कोर है ये, इसको ऐसे बाहर निकाल लेना है। अगर इसके बाद जैसे लूज करने के बाद भी अगर ये नहीं निकलता है, तो आपको इसको क्या करना है, इस पट्टी को जैसे एक साइड का कोई भी यहाँ से एक नट, जैसे ऊपर वाला इधर का एक निकालना है और एक इधर का, ऐसे दो स्क्रू को निकाल के आप इस पट्टी को सीधा अलग करके भी इसको निकाल सकते हो। तो निकालने के बाद अगर आपके इसमें जैसे पट्टियां खराब हो जाती है, तो आपको इसको बदली कर लेना है। तो ये जैसे ये होगी एक कंडीशन, जो मतलब पट्टियों के कारण भी इसमें आवाज आती है। और एक चीज देखिए, ये जो कोर है आपको दिख रहा है, जो निकालने के बाद ये जो आपको ई कोर इसमें दिख रहा है, तो इसमें जैसे यहाँ पे कुछ जैसे कचरा या कार्बन इसमें आ जाता है। तो इसमें जैसे आपको देखोगे मिट्टी टाइप का कुछ हो जाता है, या फिर इसमें जैसे कार्बन आ जाता है। ये जैसे ये तीनों पॉइंट में, वैसे ही ये नीचे वाले में भी तीनों पॉइंट में इसमें कार्बन आता है। तो उसके कारण भी ये आवाज करती है, क्योंकि ये जो कॉइल है जब चिपकती है, तो ये जो आपको ये कोर दिख रही है, आपस में जैसे दोनों कोर, ये इसका कांटेक्ट नहीं हो पाता है। और ये जैसे इसमें जैसे वो कॉइल जो है मैग्नेट बनता है कॉइल का, और ये इसको खींचते रहता है और ये प्रॉपर नहीं चिपकता है करके इसमें ये आवाज आने लग जाती है। तो आपको इसको भी, जैसे आप इसको खोलते हो, तो इसको अच्छे से साफ कर लेना है। जैसे इसमें देखिए ये ऑयल भरा रहता है, तो इसमें ज्यादा कुछ नहीं लगता है साफ करने में। आप ऐसे ही अगर उसको कपड़े से या किसी चीज से साफ करते हो तो ये हो जाता है। अगर नहीं हो रहा है ज्यादा, अगर कुछ है, तो आप हल्का हल्का इसको एमरी पेपर से साफ करना है, ज्यादा आपको नहीं करना है। क्या है, ये खराब हो जाता है। तो देखिए इसको साफ करके आपको वापस इसमें लगा लेना है।
तो ये हो गई इसकी दूसरी कंडीशन। अभी देखिए तीसरी कंडीशन क्या होती है, जैसे आप अभी देखिए इसका पट्टियां जैसे चेंज कर देते हो, सारी चीजें चेंज करने के बाद आप जब स्टार्टर को ऑन करते हो, तो जब आप स्टार्टर को ऑन करते हो तो इसमें जैसे आपको एक फिर से वापस से एक बहुत ज्यादा आवाजें करने लग जाता है। तो उस कंडीशन में क्या होता है मैं आपको दिखाता हूं। तो अभी देखिए मैं सबसे पहले आपको स्टार्टर को इसको ऑन करके दिखाता हूं। अभी इसमें किसी प्रकार की आवाज नहीं है, और जो एक कंडीशन बनती है वो किस तरीके से बनती है वो मैं आपको चालू करके भी दिखाऊंगा। तो चलिए इसका मैं एक बार कनेक्शन कर लेता हूं। तो देखिए यहाँ पे जहां तीनों फेज का सप्लाई देना रहते वहां हम न्यूट्रल फेज का अभी सप्लाई दे देते हैं। न्यूट्रल फेज का सप्लाई देखिए इसको चालू करके देखेंगे। तो देखिए मैंने 2 वायर जोड़ लिया है, और अभी देखिए इसको हम एक बार चालू करके देखेंगे। तो देखिए, तो अभी देखिए हमने स्टार्टर को ऑन किया है, तो इसमें किसी प्रकार की कोई आवाज आपको नहीं आ रही है। और देखिए इसको बंद कर देते हैं। तो देखिए स्टार्टर चालू बंद कर रहे हैं तो इसमें कुछ भी आवाज नहीं है। तो देखिए इसको हमने जैसे मान के चलो अभी पट्टी को रिपेयर किया है, और इसमें रिपेयर करने के बाद किस तरीके से आवाज आती है मैं आपको अभी बताता हूं। तो देखिए इसको हम खोल लेते हैं। जब इसको खोलते हैं तो कई जन जैसे इसमें पट्टी निकालने के लिए इसको खोल लेते हैं, तो हम इसको अभी इसको खोल लेंगे। जैसे पट्टी निकालने के लिए इसको खोलना पड़ जाता है कभी कभी, तो देखिए इसको हम खोल लेते हैं। ये जैसे इसको खोल लेंगे, अभी इसमें 2 स्क्रू लगा रहता है, ये दोनों स्क्रू को हम निकाल लेते हैं। तो देखिए जैसे हमने स्क्रू को निकाला है अभी, तो हम जैसे इसके स्क्रू को निकालते हैं तो क्या होता है इस कोर को भी हमको निकालना पड़ जाता है। तो जैसे हमने देखिए इस स्क्रू को निकाल लिया है तो हमको इस कोर को ऐसे अलग निकालना पड़ जाता है। तो हम क्या करते हैं, जब इस कोर को निकालते हैं तो इसमें ध्यान नहीं देते कि ये कोर किस तरीके से इसमें लगा हुआ था, और हम जैसे इनको जैसे किसी को भी खोलने के बाद लगता है कि ये इसको वापस को जैसे वापस हम वैसे ही लगा देंगे, लेकिन ये प्रॉपर वैसे ही नहीं बैठता है। इसमें क्या होता है देखिए, इसमें एक देखने वाली चीज मैं आपको बताता हूँ। अभी जब भी आपको स्टार्टर को इसका मतलब इसको जैसे निकालते हो, इस कोर को खोलते हो, तो आपको एक चीज और इसमें देखना होता है। तो देखिए इसमें अगर देखोगे आप तो देखिए ये जो है, मैं इसी में दिखा देता हूँ आपको। देखिए इसमें एक साइड का कोर देखिए ये किस तरीके से बना हुआ है, और इधर का जो है ये एक पूरा प्लेन है, और इसमें एक ऐसे ये चौकोन बना हुआ है। तो आपको जैसे इस कोर में इस टाइप का बना हुआ है, वैसे ही नीचे वाली जो कोर है उसमें भी वैसा ही कनेक्शन इसमें मतलब वैसा ही आपको इसमें भी देखने को मिल जाएगा। देखिए तो हमको क्या करना है, जब भी आप इसको फिट करते हो वापस से, जब पट्टी को फिट करते हैं हम, तो उस टाइम हमको क्या करना है, ये जो कोर है जैसे इसका ये ऊपर वाला कोर है वो नीचे वाला जो कोर रहता है इसके अपोजिट साइड हमको रखना है। मतलब अभी ये वाला जो कोर है, जैसे इसका नीचे वाला कोर जो आपको इधर साइड देखने को मिल रहा है, तो जो इसका कोर है हमको वो इधर साइड रखना है। तो अभी हम जैसे देखिए, तो अभी हम जैसे देखिए इसको एक ही साइड रख के मैं आपको इसको चालू करके दिखाऊंगा, तो ये स्टार्टर आवाज करने लग जाएगा। तो चलिए इसको मैं फिट कर देता हूँ और इसको एक ही साइड हम रखेंगे। तो देखिए हमको देखना है ये जो चौथा पट्टी है, आपको देखिए अभी तो ये वाला कोर मैं इधर ही साइड रखूंगा, तो इधर साइड रखूंगा तो देखना स्टार्टर हमारी आवाज करने लग जाएगी। तो चलिए मैं एक बार इसको फिट करके आपको बताता हूँ। इसको आपको बराबर ऐसे मिला लेना है, और देखिए इसको मिलाने के बाद अभी हम इस कोर को जैसे दोनों जो ये आपको चौकोन दिख रहा है वो एक ही साइड रखेंगे। स्क्रू के लिए हमको छेद मिला लेना है। तो देखिए दोस्तों हमने अभी इस कोर को पलटी करके लगा दिया है। मतलब देखिए जैसे ये साइड में ये चौकोन आ रहा है उसी साइड में इसको हमने रखा हुआ है। तो देखिए अभी दोनों ये एक ही साइड हो गया है, तो ये एक साइड नहीं रहना चाहिए। देखिए अभी एक साइड है, तो हम इसको चालू करेंगे तो ये आवाज करने लग जाएगा। तो देखिए मैं इसको एक बार ऐसे ही फिट कर देता हूँ। तो देखिए इसको अभी हम फिलहाल अच्छे से पूरा टाइट नहीं करेंगे। तो देखिए इसको अभी हम एक बार चालू करके देखेंगे। तो देखिए दोस्तों अभी हमने जैसे जो कोर है उसका जो चौकोन है पूरा एक साइड रखा हुआ है, तो एक ही साइड अगर है तो अभी हम इसको एक बार और चालू करके देखते हैं। तो देखिए मैंने अभी इसमें सप्लाई चालू किया और इसको चालू करेंगे। तो देखिए जैसे स्टार्टर को ऑन किया है, स्टार्टर बहुत ज्यादा आवाज करने लग गया है, क्योंकि वो जो ई कोर है उसका वो प्रॉपर बैलेंसिंग नहीं हो रहा है। तो जैसे वो देखिए प्रॉपर चिपक नहीं पा रहा है करके स्टार्टर बहुत ज्यादा आवाज कर रहा है। तो देखिए जब भी आप स्टार्टर को रिपेयर करते हो और ये कोर अगर इस तरीके से पलटी हो जाता है तो ये इस तरीके से स्टार्टर जो है ये आवाज करने लग जाती है। तो जब भी मतलब आप देखिए जब भी आप स्टार्टर को रिपेयर करते हो तो रिपेयर करने के बाद अगर कोर इस तरीके से पलटी होता है तो ये इस तरीके से आवाज करने ऐसे लग जाता है। तो देखिए किस तरीके से स्टार्टर आवाज कर रहा है। तो इस तरीके से जो कोर पलटी होने के कारण भी स्टार्टर आवाज करने लग जाता है। तो चलिए इसको अभी हम वापस से जैसा का वैसे मतलब जो कोर है उसको प्रॉपर हम उसको फिट करेंगे। तो चलिए उसको जैसा था वैसे ही अभी फिट कर देते हैं। तो देखिए इसको हटा लेते हैं, और देखिए हमने जैसे इसको खोला था अभी वापस से इसको खोल के ये जो कोर है इसको इधर साइड कर लेंगे और इसको उधर साइड कर लेते हैं। जैसे मतलब इसमें अपोजिट साइड जैसे इस यहाँ पे चौकोन लगा है तो ये जो चौकोन है ये इधर साइड आना चाहिए। तो इसको अभी हम पलटी करके लगा देते हैं। तो चलिए मैं इसको पलटी कर लेता हूँ।
तो देखिए दोस्तों, हमने जो इस कोर को अभी पलटी कर लिया है। देखिए ये अभी ये जो कोर है ये इधर साइड हो गया है और जो ये चिकना वाला है ये इधर साइड हो गया है। मतलब देखिए दोनों ये जो कोर है अभी अपोजिट साइड है, जैसे मतलब ये इधर हो गया और ये उधर हो गया। तो अभी हम इसको वापस से फिट करके एक बार चालू करते हैं। तो देखिए इसको ऐसे रख के चारों नट को टाइट कर लेना है। तो देखिए मैं आपको एक बार और इसको चालू करके दिखाता हूं। तो देखिए स्टार्टर को अभी ऑन करेंगे। तो देखिए बटन को ऑन कर लिया मैंने। तो देखिए दोस्तों, जैसे अभी हम स्टार्टर को ऑन किए हैं, अभी इसमें किसी प्रकार की आपको आवाज नहीं आ रही है। जैसे देखिए मतलब जो कोर है उसको हमने सही तरीके से लगा दिया है, तो ये स्टार्टर अभी इसमें कुछ भी आवाज नहीं कर रहा है। तो देखिए इसको बंद कर रहा हूं मैं, एक बार और चालू करके आपको दिखाता हूं। तो देखिए जैसे चालू किया है इसमें किसी प्रकार की आवाज नहीं है। तो चलिए मैं इसको वापस से फिट कर दूंगा। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से जो है स्टार्टर में छोटी छोटी चीजों के कारण इसमें आवाज करना स्टार्टर चालू कर देता है। और एक चीज इसमें आपको देखने को मिल जाती है, जैसे आपको नया स्टार्टर आप मार्केट से लेते हो तो उसमें भी आवाज आती है। तो उस टाइम क्या होता है, जैसे आपके स्टार्टर में ऑयल भरा रहता है, तो जैसे वो पूरा मतलब ऑयल ऑयल भरा रहता है और जो स्टार्टर का आपका नया कॉइल रहता है, नया वो सारी चीजें रहती है, तो वो जो कोर रहती है वो प्रॉपर सेट नहीं हुई रहती है, तो उसके कारण भी उसमें आवाज आने लग जाती है। तो उसको जैसे वो कुछ समय बाद अपने आप जैसे स्टार्टर चलते चलते उसकी आवाज बंद हो जाती है। तो चलिए फ्रेंड, आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही नई नई वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। तो